हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, केम छो। आपको मैं आज एमआई के फ़ोन में जो एक नया ऑफ़र आया हुआ है, वो एक ऐप है जो जिसका नाम है गेट ऐप्स। ये जो ऐप देख रहे हैं आप, इससे आप एमआई का ईयरफोन, पावर बैंक और कूपन्स है, कुछ 3 तरह के कूपन ये जो आप देख रहे हैं। 20 रुपये कूपन है, 100 रुपये कूपन है, 50 रुपये का, 10 रुपये का। ये आप टास्क करके फ्री में आप इसको गेन कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी देखिए 9130 रुपये कॉइन्स है मेरे पास। ये सब कुछ टास्क हैं, ये सब टास्क करने पर और ये जो है डेली डेली आपको इतना कॉइन्स मिलेगा। देखिए मैंने 100 रुपीज़ का कूपन माई ईयरफोन्स दिया मैंने, और फिर 100 रुपीज़ से कूपन दिया था मैंने। चलिए मैं ये टास्क करके आपको दिखा रहा हूँ। देखिए मैंने ये डेली वाला टास्क मैंने ले लिया था। अभी देखिए मैंने इसको क्लिक करने के बाद जब मुझे ऐप डाउनलोड करने के लिए बोला गया है, मैं ऐप डाउनलोड करने के लिए लगा दिया हूँ। मेरा ऐप डाउनलोड हो रहा है, एक ऐप डाउनलोड हो रहा है, इंस्टॉल हो रहा है, और दूसरा ऐप डाउनलोड हो रहा है। चलिए मैं और तीसरा ऐप भी डाउनलोड पर लगा दिया मैंने। ये दो एक ऐप में डाउनलोड हो गया, वो ओपन करने बोला, मगर मैं यहाँ से ओपन नहीं करूँगा। ये जो अब बड़ा सा कॉइन जो देख रहे हैं जिसमें रुपीज़ है, उस पर मैं क्लिक करूँगा। मुझे क्लिक करना है और ये देखिए मेरा वो तीसरा ऐप भी मेरा डाउनलोड हो रहा। चलिए मैं इस पर कॉइन पे क्लिक कर दिया। क्योंकि यहाँ पर जो मिनी बैंक जो देख रहे हैं उस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आप देखिए जो टास्क का था उस पर टास्क का दिखाया आपको। फाइल ओपन करने बोल रहा है, ऐप्स ओपन करना, उस पर ओपन करिए। ओपन करने के बाद फिर से मैंने दूसरे ऐप को ओपन कर दिया और ये मैं तीसरा ऐप को ओपन कर दिया। देखिए मुझे कॉइन्स मिल गए। मुझे देखिए मेरे कॉइन्स मिल गए, मुझे 20 कॉइन्स मुझे मिल गए, मेरे में ऐड हो गया मेरे। देखिए जब भी आप डाउनलोड करिएगा तो ये आपका टास्क कंप्लीट होने के बाद ये जो ग्रीन क्लिक हो जाएगा, जहाँ पर गो है वहाँ पर ग्रीन क्लिक का निशान आएगा आपके सामने। देखिए मैं अब दूसरा टास्क कंप्लीट कर रहा हूँ। मैंने एक ऐप को डाउनलोड पर लगा दिया, दूसरा ऐप भी डाउनलोड पर लगा दिया हूँ और ये दोनों ऐप डाउनलोड हो रहे हैं। मैं फिर से अपना यहाँ अपने जाऊँगा। देखिए थोड़ा सा स्लो है। ये देखिए मेरा दो ऐप डाउनलोड हो गया है। मैं एक ऐप पे फिर क्लिक किया, फिर दूसरे ऐप पे भी मैं क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक कर दिया मैंने। क्लिक करने के बाद फिर अब मैं तीसरा एक और ऐप मेरा डाउनलोड हो गया है, उसको फिर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। क्लिक करने के बाद बताया कि एक ऐप में टास्क कंप्लीट हो रहा है। ये देखिए 2 ऐप में डाउनलोड हो रहे हैं। थोड़ा मैं सर्फिंग कर लेता हूँ। देखिए मेरा दो टास्क कंप्लीट हो गए, 2 टास्क अभी और बच रहे हैं। यहाँ पर डाउनलोड हो रहा है, एक डाउनलोड हो चुका है, अब ये इंस्टॉल हो रहा है। ये मुझे अब ओपन करने के लिए बोला जाएगा। देखिए ये ओपन करने के लिए बोल रहा है। एक और डाउनलोड हो रहा है मेरा, ये भी इंस्टॉल हो रहा है। तो मैंने एक और को ओपन कर दिया। देखिए मुझे 30 कॉइन्स फिर से मुझे मिल गए। फिर से मैंने एक ऐप और ओपन कर दिया, फिर से मुझे 30 कॉइन्स मिल गए। डेली का आपको लगभग 100 से 150 कॉइन्स आपको डेली का मिल जाएगा इसमें। आप इससे आप पावर बैंक लीजिए, एयरफोन लीजिए, कूपन्स लीजिए, यूएसबी केबल लीजिए। 10 रुपये का कूपन है, 20 रुपये का है, 50 रुपये का है, 100 रुपये कूपन है इसमें। और जैसे कि मैं देखिए मैंने 100 रुपये कूपन और एमआई ईयरफोन लिया था मैंने। 100 रुपये कूपन से मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मैंने ये सच में लिया हूँ कि नहीं लिया हूँ। देखिए थोड़ा मेरा नेट स्लो है इसमें, मैं अपने ऑल ऑर्डर्स में जा रहा हूँ। थोड़ा नेट स्लो चल रहा है। जैसे मैंने अपने ऑल ऑर्डर्स पर क्लिक किया। ऑल ऑर्डर करने के बाद देखिए मेरा जो माई ईयरफोन बेसिक है उसका रेट देखिए, टोटल जो रेट है रुपीज़ जो है वो 0 रुपीज़ है। मुझे फ्री में, बिल्कुल फ्री में मुझे मिला था। और ये फ्री डिलीवरी है, नो डिलीवरी चार्ज कुछ भी नहीं, आपको सिर्फ फ्री में मिलेगा 0 रुपीज़ में। कुछ एक भी पैसा नहीं देना पड़ेगा, सिर्फ आपको वो ऐप में जाके आपको वो टास्क करना पड़ेगा।
टास्क करने के बाद आपको कॉइन्स के हिसाब से आपको उस पर वर्क करना पड़ेगा। तो वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके करें। थैंक यू गाइस।